दुनिया में मौजूद कुछ ऐसा बर्ड जिसकी आवाज बहुत डरावनी है। सबसे पहले कूकाबुरा। इसकी आवाज ऐसी है जैसे कोई चुड़ैल हंस रही हो। ये रही इसकी आवाज। नंबर 2, लून बर्ड। अगर इसकी आवाज जंगल में कोई रात में सुन ले तो उसका निकल जाएगा। लास्ट वाले को देखने से पहले अगर आप भी इंडियन आर्मी को सबसे मजबूत आर्मी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो इंडियन आर्मी को सबसे मजबूत आर्मी मानता है। अब सबसे खतरनाक शुगिल बर्ड। ये जब भी अपना मुंह खोलता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई AK-47 चला रहा हो।